ये देखें, ये कंप्लीट हो चुका है और दराज वगैरह इसको लग चुके हैं। ये टोटल कंप्लीट हो चुका है। ये स्लाइडिंग इसको फ्रेम लग चुका है, तो ज़बरदस्त मूविंग में आ चुका है। ये नज़र भाई ने जिन्होंने इसको तैयार किया है। और ये देखें, ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। आपको हर एंगल से ये परफेक्ट लगेगा। ये देखें, ये इसकी स्लाइडिंग चलेगी अभी।